ठंडी क्रिसमस की रात थी। आसमान में चमकते सितारों के बीच सेंटा क्लॉस अपनी जादुई स्लेज में उड़ रहे थे। उनके साथ थे खुशमिजाज रेंडियर। सेंटा हर घर की छत पर रुकते, चिमनी से अंदर जाते और बच्चों के लिए तोहफे रख देते। एक गरीब बच्चे के घर पहुंचकर सेंटा ने सिर्फ खिलौना नहीं, उसके सपनों के लिए उम्मीद भी रख दी। सुबह होते ही बच्चे की मुस्कान देखकर सेंटा जल्दी सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देख के लिए सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का नहीं प्यार बांटने का त्योहार है। घंटे में दबा देना, ठीक है।